हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय डे 30 डेली व्लॉग। आज है मेरी व्लॉग का डे 30 जो कि पूरा हो जाएगा आज। तैयार हो गए नहा धो के क्या बाल घुमाने ओए सिद्धू है बूजी। ये कौन है भाई? ओ बाल कैसे उड़ रहे चलो बाहर बाहर। सिद्धू, चाचू के बाल कैसे लग रहे? जल्दी बता सिद्धू। देखो बच्चे खेल रहे, कितने सारे बच्चे खेल रहे। मेरे घर के सामने ठीक स्कूल है। ऐसे गाड़ी पे बहुत ज़्यादा घूमने में मज़ा आता है, सो जाती है गाड़ी में। वैसे काम भी बहुत अच्छा किया था उसने यार, कम से कम 3-4 घंटे उसकी पूरी मेहनत लगी थी। बढ़िया है। हाँ हाँ हाँ। और आज मैं तुम लोगों को दिखाने वाला हूँ डिजिटेक का माइक, जो कि मैंने ऑर्डर किया था आप सुबह, क्योंकि मेरे को ब्लॉगिंग के लिए इसकी भी काफ़ी ज़रूरत थी, तो इसीलिए मैंने इसको ऑर्डर करके मंगाया है। तो अब करते हैं इसकी अनबॉक्सिंग। तो देखते हैं आपको बॉक्स में सबसे पहले क्या मिलता है। हो गया, आजा। हमको मिला है ये जो हमने ऑर्डर किया है, ये है इसकी पैकिंग। तो अब चलो इसको पहले खोलते हैं फिर देखते हैं। सृष्टि, माइक आ गया हमारा। अब तुम्हारी प्यारी प्यारी आवाज सब सुनेंगे, सबको तुम्हारी आवाज सुनाई देगी। ये सब आइटम अपने को रिसीव हुए हैं इसमें। हम्म हमें इसके साथ 2 हेडफोन्स भी मिली है पहले, कनेक्टेबल, एक जो कि चार्जिंग केबल है इसमें से, और एक फोन केबल है जो कि कनेक्ट करने के लिए। 2 मॉप है दोनों रिसीवर के लिए। हमको मिलती है डाटा केबल, चार्जिंग जो कि टाइप सी है, फोन ओटीजी, 2 ओटीजी, एक आईफोन टाइप और एक सी टाइप। हाँ तुम भी पढ़ोगे। अरे कुछ समझ में, बता दो, तुम बता दो। ये रहा हमारा ट्रांसमीटर, और एक ये। अरे मैनुअल गिरा दिया तूने, अभी लोगों को बताएंगे कैसे हम। रिसीवर, सब कुछ तो अब मैं तुमको इस बारे में ये सब दिखा चुका हूँ, अनबॉक्सिंग हो चुकी है। अब करते हैं इसका माइक टेस्ट, ठीक है। तो गाइस, अब ये वाली जो वॉइस रिकॉर्ड हो रही है, ये हो रही है इस माइक से, जो कि आप लोग सुन पा रहे हो। तो मेरे को नहीं पता अभी वॉइस कैसी आ रही है कैसी नहीं है, ठीक है। तो इसके बाद देखते हैं, ये चेकिंग थी। तो गाइस, ये वाली वॉइस जो है इस माइक से रिकॉर्ड हो रही है। तो अभी तुम लोगों को पीछे का बाहर का साउंड कम सुनाई दे रहा होगा, जो कि स्टार्टिंग में देता है। उसके अलावा वॉइस जो सुनाई दे रही है अब इस माइक से, सेम इसकी तरह एक वो ट्रांसमीटर है, यानी कि 2 जने हम लोग यूज़ कर सकते हैं। तो वैसे तो इसकी रेंज 100 मीटर है, बट अभी मैं इतना, रुक जाओ सोना, बताने नहीं रुके, तो इतना दूर से देख लो। तो अभी मैं इस वक्त मैं अपने रूम के बिल्कुल कॉर्नर पर खड़ा हूँ, यानी कि यहाँ से कम 12-13 कदम दूर। तो अगर वॉइस ये वाली तुम लोगों को सुनाई दे रही है अच्छे से, तो इसका ये है, देख लो, बैकग्राउंड नॉइस बहुत कम हो गया है, बाकी काफ़ी अच्छी वॉइस आ रही है इससे। ये मेरे को पड़ा है 4,500 मान लो पूरे के पूरे। तो ये थी बाकी अपडेट। तुम लोगों को कैसा लग रहा है? अब मेरे हिसाब से जो माइक की क्वालिटी है और जिस हिसाब से वॉइस रिकॉर्ड हो रही है सारी चीज़ें, तो एकदम अच्छा है। इसमें इसको 10 आउट ऑफ 10 देनी चाहिए कि ठीक है, अच्छा है। बाकी अभी इसको यूज़ करते हैं 10 दिन, 10 दिन से पहले तक। बाकी अगर इसमें हमें कुछ कोई कमी आती है, कुछ अलग लगता है, तो हमारे पास 10 डेज़ की वो है रिप्लेसमेंट, कि हम इसको रिप्लेस कर सकते हैं। तो मतलब इसको काफ़ी केयरफुली रखना पड़ेगा, इसको अच्छे से ध्यान रखना पड़ेगा, यूज़ करना पड़ेगा। तो मुझे लगता है कि आज बहुत ज़्यादा हेल्पफुल है। तो अब ये हो चुका है इसका रिव्यू पूरा। अब चलो फटाफट हाथ मुँह धोते हैं, नहाते हैं, फिर अपन को शॉप पे जाना है, तो शॉप पे चलते हैं, उसके बाद बाकी बातें देखते हैं, ठीक है। तो हेलो गाइस, मैं अपने ब्लॉग का सबसे पहला प्रमोशन करने वाला हूँ, किसी और का नहीं है, मेरी मम्मी का है। वेलकम, राधे राधे। लेडीज कॉर्नर में आपका स्वागत है। हमारी शॉप में लेडीज का सभी सामान मिलता है, ज्वेलरी, अस्तर, फॉल, जो भी ए टू जेड सब मिलता है। सब चीज होलसेल में और रिटेल में भी मिलती है। एक पीस भी मांगोगे आपको मिल जाएगा, उसके ज्यादा भी मांगोगे तो भी मिल जाएगा। हमारे यहाँ लहंगे, सूट, अंडरगारमेंट्स, लेडीज कुर्तियां, लेडीज का जो भी सामान होता है सब मिलता है, पैर के नाखून से लेके सर के बाल तक।
हर जगह से, ज्वालापुर से, हर जगह से रेट आपको हमारे यहाँ बहुत सस्ता मिलेगा। होलसेल वाले रेट मिलेंगे, रिटेल में भी। चेन्नई बॉम्बे की है। हमारी शॉप का एड्रेस है कनखल लाटोवाली चौक, हरिद्वार। तो गाइज ये है मेरी मम्मी की शॉप। ये सारी चीजें मम्मी ने बता दिया है, और बाकी जो भी सा तुमको जानकारी चाहिए, जो भी डिटेल्स है, वो सब वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगी। तुमको बाकी किसी चीज की दिक्कत नहीं होगी। जो तुमको बाय करना है ऑनलाइन या ऑफलाइन, या फिर शॉप पे विजिट करके आप लोगों को जो चीज चाहिए, बाकी डिस्क्रिप्शन में मैं सारी डिटेल्स आपको डाल दूंगा। जो चाहिए होगा, जिस तरीके से ज्वेलरी चाहिए, कॉस्मेटिक सारे। अब लूंगा मैं प्रमोशन के पैसे, मम्मी से पैसे दो, तुम्हारी वीडियो को प्रमोशन किया मैंने। किस बात के पैसे? पहले फिर- ऑर्डर आएगा ना तेरी वीडियो से, तो मैं तेरे को पैसे दूंगी। वो तो जब आएंगे तब आएंगे भाई। हाँ, तो वीडियो तब बनाने के भी लगते हैं पैसे। ना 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 वीडियो बना ना, के देने तो के ते- भी तू मैं- एडिट भी करना नहीं पड़ेगा। तो मेरा बेटा होने का फायदा ही क्या हुआ फिर, बता। वीडियो के पैसे लेगा तो सही बोला ना मैंने? चलो वैसे मम्मी सही बोल रही है, क्योंकि मेरे से जिंदगी के सारे खर्चे यही उठाती है। जिस दिन मेरे पे अच्छे खासे पैसे हो जाएंगे, जिस दिन बड़े हो गए, तब मैं मम्मी को लेके जाऊंगा शॉपिंग पे, बहुत मस्त शॉपिंग कराऊंगा। ठीक है। जिसका पता नहीं वो कब दिन कब आएगा। आएगा, आएगा। थोड़ा टाइम लगता है किसी को दिन आने में, चलो अच्छे दिन ठीक आने है, में सबका टाइम लगता है। पहले पैसे तो दे दो मुझे फिर भी। ले। ये भी 5,000 रुपए आया है। तो इनको अंडा देख के कितनी खुशी होती है, कितने वो जाते थे। हाँ हाँ, अंडा खाएगा तू खूब। वे रुक जा। किट्टू खा जाएगी सारा, और ये बेचारा रह जाएगा। इसको अलग दे रहा हूँ इसलिए। किट्टू बहुत ज्यादा शैतान है इसलिए। और देखो कितनी तेजी में खा रही होगी भी, देखो। खत्म कर दिया भाई, खत्म। देखो भाई, खत्म कर दिया कितनी जल्दी। ठीक है। अब डग्गू के पास जाएगी उसका खाने के लिए। किट्टू ना, तूने खा लिया ना अपना? अपना खाया ना तूने? तो फिर जब तूने अपना खा लिया फिर नहीं, उसका नहीं खाना। खाने दे उसको, तेरे को तेरा मिल गया ना। किसने बोला था चीज नहीं खाने को भी? खुद का भी खा लेती, उसका भी छीप के खा जाती। तो हेलो गाइस, मैंने अपनी सारी वीडियो वगैरह एडिट कर लिया है, और मैंने अपना काम भी सारा कुछ खत्म कर लिया है, और सुबह बस वीडियो को अपलोड करना है। तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए टाटा बाय बाय, गुड लक।